नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल नौकरी गुरुजी के अंदर। दोस्तों भारतीय रेल विभाग के अंदर 5285 पोस्ट यहाँ पे आई हैं दोस्तों। 11 साल के कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे वैकेंसीज हैं दोस्तों। वेस्टर्न इन्फोटेक के थ्रू ये भर्तियां यहाँ पे होनी है। इन्वेस्टर्न इन्फोटेक के द्वारा जो आउटसोर्सिंग के माध्यम से भारतीय रेल विभाग के अंदर 11 साल के लिए दोस्तों भर्ती होनी है। आवेदन आप लोगों को सिर्फ ऑनलाइन करने हैं और नियुक्तियां किस प्रकार हैं, पोस्ट किस प्रकार हैं, वो आप लोगों को बता दूं दोस्तों। जो सहायक है उनकी 600 वैकेंसी है। वेतन उनका 21,500 रुपये रहेगा। जो नियंत्रक है उनकी 35 वैकेंसी है। बुकिंग क्लर्क की 430 वैकेंसी है। गेटमैन की 1200 वैकेंसी, कैंटीन सुपरवाइजर की 350 और चपड़ासी की 1460 वैकेंसी है। कैबिन मैन की 780 और वेल्डर की 430 वैकेंसी है। सभी पदों के लिए जो आयु है दोस्तों वो 18 से 40 साल रहेगी। जो बाकी शर्तें हैं दोस्तों वो भी मैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो भी थोड़ी देर में आऊँगा तो उसके अंदर आप लोगों को बता दूंगा, ठीक है। 9 बजे के आसपास मैं वीडियो अपलोड आपके लिए कर दूंगा नई वाली, तो उस वीडियो के अंदर आप लोग देख सकते हो या ऊपर आई बटन के ऊपर भी क्लिक करके आप लोग देख सकते हो। तो दोस्तों प्रॉपर जानकारी जो शॉर्ट नोटिस था, शॉर्ट नोटिस के बारे में मैंने आप लोगों को बता दिया। अभी घंटे आधे घंटे के अंदर मैं एक और वीडियो यहाँ पे लेके आऊँगा जिसके अंदर कंप्लीट इन्फॉर्मेशन इसके लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या रहेगी, फॉर्म कब से स्टार्ट होंगे, एंड डेट क्या रहेगी, सब डिटेल आपके साथ शेयर करूँगा। तो ये था शॉर्ट नोटिस दोस्तों जो रेल विभाग के अंदर वैकेंसीज आई है। 5285 वैकेंसी जो 11 साल के कॉन्ट्रैक्ट बेसिस के ऊपर है। काफ़ी अच्छी तनख्वाह है, तो आप लोग इसको ज्वाइन यहाँ पे कर सकते हो। तो नेक्स्ट वीडियो का वेट कीजिए दोस्तों, जो 9 बजे अपलोड हो जाएगी। आप ऊपर आई बटन के ऊपर क्लिक करके या नीचे डिस्क्रिप्शन के लिंक के ऊपर क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हो। ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिए, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, जय भारत।